Hello and greetings from Percentilers. I am Mayank and this is the 8th video of the series 100 LRDI challenge for CAT 2020. Guys, I really hope that you are enjoying the series. For those of you who are new to this or this is their first video, I would just like to tell them to go through the previous 7 videos also. You would really really like them and enjoy them, and there will be a great deal of learning like other people. Also guys, do write to us your reviews in the comment section and do join our WhatsApp group, the link to which you can find in the bio of the video. Anyway, so let's get on to the solution today, the question today. It's a question, a set on round robin tournament. I've named it the tennis tournament. That's how it starts. 2 slides, you will see the question. Telling you again, if you want to receive these questions beforehand, then please join our WhatsApp group, the link to which is given in the bio of this video. All right, so this is the information for the first 2 questions. Okay, so it will make much more sense to the people who have little bit knowledge of round robin tournaments already. I'll brush it up, I'll help you recall the things quickly. So, like there are 8 people here, the number of matches can be directly found by doing NC2, where N is the total number of teams or players available. So here it is going to be 8C2, so 8C2 is 28. So there are going to be 28 matches. Now every player is going to play 7 matches. Now you will think that 8 people are, har koi 7 match khelega, tab to 56 hone chahiye the. Lekin you can just pause the video and figure out on your own ki agar aap har ek ke samne 7-7 matches likh doge, to at the end of the day, while you are counting 56 matches, every match will have been counted twice. Aur yahan par likha hai ki har player ne ek hi match khela hai dusre player ke saath. So there are going to be 28 matches. Now 28 matches imply 28 wins and 28 losses. Since there is no provision of draw over here, so sirf wins or losses ho sakte hain. So 28 wins and 28 losses are going to happen. Ab yahan par 5 teams aisi hain jinhone 5-5 match jeete. There are 5 teams which win 5 matches each. So 25 wins to yahan se aa gaye. Baki 3 wins kahan se aaye honge? Chaliye, I think we are eligible to answer the first question right away. Find the total number of matches played in the tennis tournament, that is 28. Isme to koi shak ki baat hi nahi hai. No second thoughts to it. Clear answer, second option. Moving ahead. Second question. How many players won exactly one match? Achha, ek cheez aur clear kar le hum aapas mein. That there are 8 players. Each player is playing 7 matches. Jaise A hai, to wo B, C, D, E, F, G, H sab ke saath ek ek match khelega. 7 matches usse khelne hain. Zyada se zyada 7 matches jeet sakta hai, zyada se zyada 7 matches haar sakta hai. But you have to know that no 2 teams can win 7 matches each. Neither 2 teams can lose 7 matches each. I hope you can understand the reason. It's pretty obvious that ek team ne 7 matches jeet liya, yani ki baki ki sari team se jeet liya. To jab dusri team ka aayega, to wo to already ek match haar chuki hai pichle previous team ko, to wo uske 7 matches kaise jeet sakte hain. Isi tarah se kisi ne agar apne 7 matches haare hain, to kisi aur team ne bhi 7 matches kaise haar sakte hain, kyunki ek to usne sare haarne walon se jeeta hi hoga. So I hope this is clear. Now they say, how many players won exactly one match? So as I was saying, to main ek example leta hu just for this question. This is an example, okay? So suppose A, B, C, D, E are the players who win 5 matches each. In sab ke 5 wins ho gaye, to 25 wins to yahan se aa gaye. Now F, G, H ke 3 matches honge aapas mein. This implies 3 wins yahan se aayenge. Okay, we have to understand that F, G, H, 3 people are going to play 3 matches, which are F versus G, G versus H and F versus H. Ab ye 3 matches mein hi 3 wins to honi hi hain. Okay, yani ki ye aapas mein hi 3 wins inki aayengi. Iska matlab inme se koi bhi banda jo hai wo A, B, C, D, E se nahi jeeta hai. Nahi to fir to 4 wins aa jati na, ya zyada wins aa jati. To ye teeno ke teeno wo star players se to haare hain. All right, so we know that ab ye log A, B, C, D, E ne to 5-5 wins kiye hain. Ab ye baki jo 3 hain, yahan pe 3 wins aane hain. It could be F, G, H ke liye 1+1+1 win. Ho sakta hai F, G se jeet jaye, G, H se jeet jaye aur H, F se jeet jaye. Ye possible hai.
एक ये पॉसिबिलिटीज है, ए पॉसिबिलिटी है, और एक पॉसिबिलिटी है 2+1+0 फॉर एनी बडी. मे बी एफ विंस 2 मैचेस अगेंस्ट जी एंड एच, जी विंस ओनली अगेंस्ट एच एंड एच लूजेज टू बोथ एफ एंड जी. एक पॉसिबिलिटी ये है, एक पॉसिबिलिटी ये लोग सोचते हैं, लेकिन ये नहीं पॉसिबल है, क्योंकि फिर ये वही बात हो जाएगी कि दो प्लेयर्स दोनों जीरो मैचेस कैसे जीत सकते हैं, इनका आपस में भी तो एक मैच हुआ होगा. ओके, सो देर आर टू पॉसिबिलिटीज, आइदर देर आर थ्री पर्सन्स हु विन वन मैच ईच और देर इज़ वन पर्सन. सो इट्स आइदर डी और बी, इट्स द थर्ड ऑप्शन. ओप्स, द थर्ड ऑप्शन इज रिटन पहले, चलिए कोई बात नहीं, इट इज़ द ऑप्शन विच सेज बी और डी. ऑल राइट, सो दो आसान क्वेश्चंस तो हो गए, अब वी हैव मोर इन्फॉर्मेशन. सो जी वन हिज मैच अगेंस्ट एच वाइल ए लॉस्ट हिज मैच अगेंस्ट बोथ सी एंड डी. अब यहाँ से मैंने टेबल बनाना शुरू किया है. यहाँ पर देखिए दो कॉलम मैंने बनाए हैं, एवरी टीम विंस फ्रॉम अदर टीम्स एंड लूजेस टू अदर टीम्स. देर इज़ नो बडी हु वन ऑल द 7 मैचेस, और देर कुड भी, अभी हमें मालूम नहीं है, अभी आपको इतना दिख रहा है. तो जो हमारी 3 टीम्स हैं हु डिड नॉट विन 5 मैचेस ईच, नाउ देर आर 5 टीम्स, 1, 2, 3, 4, 5 हु हैव 5 विन्स ईच एंड एग्जैक्टली 5 विन्स ईच. ओके, एंड देन देर आर 3 टीम्स जो कि लूजर हैं, लेट्स कॉल देम लूजर फॉर अ वाइल. ओके, सो क्लियरली जी इज वन ऑफ दीज 3 टीम्स, क्योंकि भाई देखो जी के तो ऑलरेडी 5 लॉसेज हमें दिख रहे हैं, तो 5 विन्स कैसे हो सकते हैं. ओके, अभी हमने बात की थी कि ये जो 3 टीम्स हैं इनके आपस में 3 मैचेस होंगे जिनसे 3 विन्स और 3 लॉसेज आएंगे. ओके, 28 विन्स ऊपर मेरे ऑलरेडी, 25 विन्स ऑलरेडी ऊपर आ चुके हैं एंड 3 विन्स यहाँ से आएंगे, दिस विल मेक 28 विन्स एंड द टूर्नामेंट विल बी कम्प्लीट. ऑल राइट, सो जी एक ज़रूर है जिसने जो है 5 मैच नहीं जीते हैं, और दो लोग और हैं. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड, अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको बोला था कि ये 3 लोग ऊपर वाले 5 लोगों से जीत नहीं सकते. द कंस्ट्रेंट, द रीज़न इज सिंपल, बिकॉज 3 विन्स इन तो इनकी आपस में ही आने वाली हैं. ओके, अगर इन्होंने ऊपर भी जीता जाकर वो 5 विन्स वालों से, सो लेट्स कॉल देम विनर्स एंड लेट्स कॉल दीज 3 पीपल लूजर्स. तो अगर इन्होंने विनर्स से मैच जीता तो यहाँ पर 3 से ज़्यादा विन आने लगेंगी, जो कि पॉसिबल नहीं है. अब देखते हैं, जी ने जो है वो एच से मैच जीता है, यहाँ पे क्लियरली लिखा है, देखिए जी विन्स फ्रॉम एच. इससे एक बात तो तय है, आपको मालूम है कि ये लोग आपस में ही जीते हारेंगे, इनमें से कोई विनर से नहीं जीत सकता है. Which means that H does not belong to the winners category. क्योंकि G ने H से मैच जीता है तो H winner कैसे हो सकता है, winners category में से कैसे हो सकता है. Okay, क्योंकि ये तीनों लोग winners category को तो हारेंगे ही सारे matches. तो हमें दो लोग पक्के हो गए. Let us talk about A. क्योंकि अगला question जो हमारा है, जिन लोगों के पास already PDF फाइल थी उन्होंने देखा होगा कि एक question A के बारे में है. I'll in fact show you. This is the question. How many matches were won by A in the tennis tournament? इसके बारे में हम काम कर रहे हैं. मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूँ कि अगर ए यहाँ पर है, मान लेते हैं कि ये लूजर्स में से एक है, तो जी एच ए लूजर्स में होगा, यानी कि एफ विनिंग में से, विनर्स में से होगा. तो अभी हमने बात की थी कि लूज़र जो है वो विनर से जीत नहीं सकता, लेकिन ए तो एफ से जीत रहा है, इसका मतलब हमारा अजम्पशन गलत है. ए इज़ डेफिनेटली वन ऑफ द विनर्स हु विन 5 मैचेस ईच. तो हमें अपने अगले क्वेश्चन का आंसर मिल गया है. हाउ मेनी मैचेस वर वन बाय ए इन द टूर्नामेंट, इट इज़ क्लियरली 5. हाउ मेनी मैचेस वर वन बाय एफ इन द टेनिस टूर्नामेंट, हमने अभी बात की थी, हमें ए का पक्का पता है. ओके, एंड सी एंड डी हैव वन फ्रॉम ए, तो सी और डी भी डेफिनेटली विनर्स में से हैं जिन्होंने 5 मैचेस जीते हैं, और जो 3 अपने लूजर्स हैं उनमें जी और एच का तो नाम पक्का हो चुका है, तीसरे वाले का नाम पक्का नहीं है. हमने ए को रख कर देखा था लेकिन वो बैकफायर किया, तो हमें पता चला कि ए इज़ अमंग द विनर्स, राइट. एंड ए लूजेस टू सी एंड डी, एंड ए कैन ओनली लूज टू विनर्स नॉट टू लूजर्स, देयरफॉर सी एंड डी आर कन्फर्म्ड विनर्स. अब एफ जो है, एफ एक लूजर से जीता है, किसी विनर से तो जीता नहीं है, जी से जीता है, एच का भी मालूम नहीं है. तो F हो सकता है कि लूजर्स की टीम में हो, ये भी हो सकता है कि वो विनर्स की टीम में हो, तो कुछ पक्का कह नहीं सकते. अगर आपको थोड़ा भी शक है तो आप वीडियो पॉज करके इसके बारे में सोच सकते हैं कि मैं क्यों ऐसे बोल रहा हूँ आप, क्योंकि अगर F को विनर्स की टीम में डालोगे
तो भी वो वर्कआउट कर जाएगा किसी ना किसी तरह से, और अगर लूज़र की टीम में डालोगे तो वो भी वर्कआउट कर जाएगा किसी ना किसी तरह से। सो अनफॉर्चुनेटली इस क्वेश्चन का आंसर मेरा कैन नॉट बी डिटरमिंड है, क्योंकि ये कन्फर्म नहीं हो पा रहा है कि F विनर्स में से है या लूजर्स में से। एक बार मैं और क्लियर कर दूँ, अभी आपको लगेगा कि पिछली स्लाइड में मैंने बोला था कि A और F के बीच में A इज़ डेफिनेटली अ विनर। नाउ A के विनर्स की टीम में होते हुए भी F विनर्स की टीम में हो सकता है, क्योंकि F हारा भी किससे है, A से हारा है, और आपस में तो विनर्स दो मैच हार सकते हैं ना एक दूसरे को, इसलिए मैंने ये बात कही। So F could be one of the winners or could be one of the losers. So we cannot actually say how many matches were won by F in this tournament. And the last point is, if H won his match against B, वो मैंने already mention कर दिया है, and C lost his match against F. C lost his match against F. B H को हार गया है, तो हम ज़रा clear कर लें winners and losers की जो थी categories. तो लूज़र्स में जी और एच तो थे ही हमारे, अब एच बी से जीत रहा है और लूज़र सिर्फ एक लूज़र से ही जीत सकता है, हम ये बात पहले भी क्लियर कर चुके हैं। तो हमारे एच बी और जी लूज़र्स हो गए, और इनका एक एक विन आपको अब दिख रहा है, तो ये तीन विन्स तो आ चुके हैं, यानी कि ये सारे लोग जो हैं जो विनर्स हैं ए सी डी ई एफ, बाय द वे लेट मी जस्ट रिमाइंड यू कि ये नाम जो हैं मैंने टेम्परेरीली दिए हैं हमारे अपने रेफरेंस के लिए, ताकि हम कम शब्दों में कंसाइजली बोल पाएँ। सो ए इज़ वन ऑफ द पर्सन्स हु वन 5 मैचेस, नाउ एवरीबडी प्लेड 7 मैचेस, और ए के जो दो लॉसेज हैं वो हमें दिख रहे हैं, यानी कि वो किससे किससे जीता है ये हमें पता चल गया है, वो बी से जीता है, सी और डी से तो हारा है, यानी कि ई से जीता है, एफ से, जी से, एच से, ओके, सबके आगे ए का नाम लिख देते हैं जिनसे जिनसे ए जीता है, तो जी से, एच से, एफ के आगे ऑलरेडी लिखा हुआ है, बी से, ई से, सो डू वी हैव ए 5 प्लेसेस ऑन द राइट कॉलम, 1, 2, 3, 4, 5, यस एग्जैक्टली, ओके, सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू वर्क। नाउ बी इज़ अ लूज़र, बी ने एक मैच जीता है तो 6 मैचेस हारे होंगे, ठीक है, अभी हमें पता चल जाएगा। ओके, सी ऑल्सो मस्ट हैव वन फ्रॉम जी बी एच एंड डी ऑल्सो, तो बी एच के आगे सी और डी का भी नाम लिख देते हैं, ओके, एंड ई भी जीता होगा बी एच से, एफ इज ऑल्सो वन ऑफ द विनर्स, तो एच एफ ऑल्सो मस्ट हैव वन फ्रॉम बी एंड एच। आई थिंक हमें लूजर्स के 6-6 लॉसेस पता चल गए हैं और विनर्स के ये पता चल गए हैं। इतना सब कुछ करने के बाद भी हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया था, विच ऑफ द फॉलोइंग प्लेयर्स पेयर्स ऑफ प्लेयर्स डेफिनेटली वन देयर मैच अगेंस्ट ई, ई के अगेंस्ट एक तो ए पक्का जीता है और अभी भी और कहीं भी ई का नाम नहीं है, ओके, दो ई इज़ वन ऑफ द विनर्स, ओके, सो ई ने 5 मैच जीते हैं, जी बी एच से वो जीत चुका है और दो लोगों से और जीतना बाकी है, ओके, अब वो दो लोग और कौन है, ई लॉस टू ए, तो ई की लाइन में लॉस टू के सामने सिर्फ ए का नाम है, तो ए तो डेफिनेटली है, ई मस्ट हैव लॉस टू 2 पीपल, अब वो ए के साथ सी होगा या डी होगा या एफ होगा ये तो हमें पता नहीं चलेगा, तो इसका भी आंसर कैन नॉट बी डिटरमिंड हो जाएगा। इफ़ यू कैन पॉज एंड ट्राई टू फिल आउट कि आप ए के साथ सी लिख के देखेंगे ई के लॉसेज में तो भी वो काम कर जाएगा, और ए के साथ डी लिख के देखेंगे तो भी वो काम कर जाएगा, और इनफैक्ट किसी और विनर का नाम लिख के देखेंगे तो भी वो काम कर जाएगा। सो दिस वॉज क्वाइट अ डिफ़िकल्ट सेट, काफ़ी सोचना विचारना हिडन ट्रायल इसके अंदर यूज़ था। राउंड रॉबिन एंड नॉकआउट टूर्नामेंट के कुछ बेसिक क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो इस तरह के डिफ़िकल्ट सेट्स में सोचना थोड़ा ईजी हो जाएगा। देर वर अ हेल लॉट ऑफ थिंग्स टू बी take to be taken care of in this kind of set. So it was a little difficult set, but I hope I made some points and you were able to take them well. So that would be all for this set. Thank you so very much for watching, and please do subscribe to our channel if you really like our videos and approach to solve questions and our selection of questions. So this is Mayank Raj Singh signing off. Take very good care of yourselves. We'll see you again.